सच साहिब जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी के 73वें अवतरण दिवस के उपलक्ष्य में 6, 7, 8 सितंबर को सतलोक आश्रम बैतूल मध्य प्रदेश में विशाल भंडारा, दहेज मुक्त विवाह, रक्तदान व देहदान का आयोजन किया जा रहा है। संत रामपाल जी महाराज द्वारा सभ्य समाज निर्माण करने की मुहिम चलाई गई है, जिसमें दहेज मुक्त भारत व नशा मुक्त भारत बनाने का बेड़ा संत रामपाल जी महाराज जी ने उठाया है। इस भंडारे में आप सभी सतलोक आश्रम बैतूल में सादर आमंत्रित है।